السلام علیکم ناظرین، ویژن ٹی وی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان شہریار شیخ، اور ناظرین میرے ساتھ موجود ہیں انسا کیانی، اور اس وقت ہم موجود ہیں اسلام آباد ٹیسٹ فیسٹیول میں، جہاں پہ مزے مزے کے کھانے کے سٹالز لگے ہوئے ہیں اور بہت سے لوگوں کی ایکٹیویٹی دیکھنے میں آ رہی ہے کہ لوگ آ رہے ہیں مزے کے کھانے ٹرائی کریں۔ تو شہریار کیا خیال ہے، پھر ہم بھی چلیں؟ مجھے تو لگتا ہے جانا چاہیے ضرور، کیونکہ مجھے تو خود بہت بھوک لگ رہی ہے۔ چلو پھر دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے۔ السلام علیکم۔ آپ کا نام؟ میرا نام مہر۔ اچھا مہر صاحبہ، یہ بتائیے گا کہ آپ کو یہ ایونٹ کیسا لگا، آپ اس میں آئی ہیں، آپ نے کھانا ٹرائی کیا، کوالٹی کیسی تھی، پرائسز وغیرہ کے حوالے سے بتائیے گا۔ حقیقت میں مجھے بہت اچھا لگا، اور کافی عرصے بعد یہ ایونٹ ہوا ہے، اتنی بارشوں کے بعد آج سنی ڈے پر، ریئلی آئی انجوائڈ اٹ، اور فوڈ بھی بہت ہی اچھا، ریزنیبل پرائس، اور ایک اچھا سا ماحول، بڑا ہی اچھا لگا۔ یہ بتائیے گا کہ ایک تو فیملی کے لیے یہاں کا ماحول کیسا ہے، اور اس کے علاوہ یہ کہ اسلام آباد کے لوگوں کے لیے کہا جاتا ہے کہ بہت ڈرائی اور مطلب جلدی سو جانے والے اور اس طرح کے لوگ ہیں، تو ایک ایونٹ میں آپ کو پتہ چلتا ہے، ایکٹیویٹیز کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کا، تو کیا کہیں گی اس حوالے سے آپ؟ نہیں، پہلے ہوتا تھا اسلام آباد، مجھے یہاں پر 35 ایئرز ہو گئے، تو پہلے ہوتا تھا کہ اس کو ڈیڈ سٹی کہا جاتا تھا، لیکن ابھی تو اللہ کا شکر ہے وہ بات نہیں ہے، ابھی تو لوگوں میں کافی اویئرنیس آ گئی ہے، اور بڑے ملنا جلنا اور اس طرح کی چیزوں کا وہ ویٹ کرتے ہیں کہ بھائی اس طرح کا کوئی ایونٹ ہو اور ہم لوگ سب نکلیں اور جا کر گھومیں پھریں، اور یہ ہونا چاہیے۔ تو اس طرح کے اگر یہ ہیلدی پروگرامس ہوئیں گے تو بہت ہی اچھا ہوگا پبلک کے لیے۔ پہلے تو حالات سازگار تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کا بھی بہت کرم ہے، بڑا شکر ہے، حالات بہت اچھے ہو گئے ہمارے ملک کے، اللہ تعالیٰ آگے بھی ہمارے ملک کو قائم دائم سلامت رکھے، اور اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے، اور بڑا اچھا لگا ہم۔ اچھا یہ بتائیں، آپ نے کیا کیا ٹرائی کیے کھانے میں؟ میں نے بندو کے وہ بہاری کباب ٹرائی کیے، اور گول گپے ٹرائی کیے، ٹسکنی کا ٹرائی کیا، اور وہ مٹکا چائے ٹرائی کیے، تو یہ سب بھی بڑی مزے اور بڑے ڈیلیشیس تھے سارے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ میم آپ کا نام؟ مائی نیم از ہنا طارق۔ تو جی ہنا، آپ کیا کہنا چاہیں گی اس ایونٹ کے بارے میں کہ اسلام آباد میں یہ ایونٹ ایک بہت زیادہ جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے اسلام آباد ٹیسٹ کے نام سے، اور ہر جگہ عوام ہی عوام اور اسٹال نظر آ رہے ہیں، تو آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ ان فیکٹ آپ خود بھی ماشاء اللہ شیف ہیں، تو کیا کہنا چاہیں گی آپ اس ایونٹ کے بارے میں؟ یہ بہت اچھا لگا، مجھے بہت پسند آیا ہے، اور میں تو کہتی ہوں کہ یہ ہر 3-4 مہینے بعد ایسے ایونٹ ہونا چاہیے تاکہ فیملیز باہر نکلیں۔ ہمارے پاکستان میں موقع کہاں ملتے ہیں کہ گیٹ ٹوگیدرز ہوں اس طرح سے، اور اسپیشلی خوشیاں منانے کے موقع نہیں ہیں، تو ایٹ لیسٹ یہ اس طرح کے فیسٹیول میں فیملیز آ جاتی ہیں، مل بیٹھ کے سب انجوائے کرتے ہیں، اور فوڈ والوں کے لیے اچھی پروموشن بھی ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ میم۔ سر آپ کا نام؟ اکبر۔ اکبر صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس ایونٹ کے بارے میں کہ بہت ہی جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے اسلام آباد ٹیسٹ ایونٹ، ہر جگہ فوڈ اسٹال اسٹال ہیں، بہت ساری ورائٹی ہے فوڈ کی، تو آپ کو ایونٹ کیسا لگا، اور آپ کیا چاہتے ہیں کہ آگے فیوچر میں ایسے ایونٹس ہونے چاہیے؟ جی بالکل ہونے چاہیے، بہت اچھا لگا ایونٹ، بڑا اچھا، بڑا ویل ڈسپلنڈ کراؤڈ ہے، بہت ساری چوائسیز ہیں ڈفرینٹ قسم کے کھانوں کی، ڈیزرٹس کی، تو مطلب میں تو فل انجوائے کر رہا ہوں، پلس یہ کہ موسم اب بہت اچھا ہو گیا ہے، ایک ایسا ہے جس میں آپ کو سردی بھی نہیں لگ رہی، آپ آرام سے جا سکتے ہیں، اور سرٹنلی میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ ایسے ایونٹس ہر منتھ میں ضرور ایک ایٹ لیسٹ ہونا چاہیے۔ تو آپ نے ابھی تک کیا کیا ٹیسٹ کر لیا؟ میں نے اسٹریٹ برگر کر لیا، بندو کان کر لیا، چٹھاس کر لیا، اور پلس میرا خیال ہے کوئی 5-6 اور کیے جن کے تو اب نام بھی بھول گئے کیونکہ اتنی ساری چیزیں اور سب کچھ مکس بھی ہو گیا۔ مطلب ابھی چانس ہے اور آگے اب اور بھی ٹیسٹ کرنے والے ہیں یہاں پہ؟ جی اب تقریباً کیپیسٹی تو میں نے فل کر لی ہے، لیکن امید ہے کہ کوئی ایک دو آخر میں کچھ نہ کچھ رہ ہی جائے گا، وہ جیسے کہتے ہیں نا کلوزنگ آرگیومنٹ ہے، وہ ضرور ہم لوگ کر لیں گے ان شاء اللہ۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے آپ کا؟ میں ٹھیک ہوں۔ اچھا اب تک آپ نے کیا کیا کھا لیا ہے؟ میں نے گول گپے کھائے ہیں، اور میں توا مچھلی کھانے لگی ہوں۔ اچھا تو اس ایونٹ کو آپ نے کیسے انجوائے کیا ہے؟ مجھے یہ ایونٹ بہت اچھا لگا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ایسے ایونٹس ہوتے رہنے چاہیے۔ ٹھیک ہے،
ठीक है, थैंक यू। गुरम साहब, आप क्या कहना चाहेंगे इस इवेंट के बारे में कि इतना इधर जोशो खरोश से देखा जा रहा है ये इवेंट और आवाम इतनी शिरकत कर रही है और माशाल्लाह आपका अपना भी रेस्टोरेंट है यहाँ पर, तो आप क्या कहना चाहेंगे कि मतलब ये एक क्या जरिया है, किस तरह का जरिया है कि अपने आप फूड भी प्रमोट करें और आवाम भी आए और आपको देखे और आपकी जो है मार्केटिंग का एक वे भी है, तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे ऐसे इवेंट्स के बारे में? जी माशाल्लाह, ये बहुत ज़बरदस्त इवेंट हो रहा है। इट्स अ वेरी हेल्दी एक्टिविटी, फैमिली एक्टिविटी है। इन इवेंट्स की सबसे बड़ी खास बात ये है कि इसमें दे ओनली वेलकम फैमिलीज, स्टैग्स आर नॉट अलाउड, और इट्स अ वेरी हेल्दी एक्टिविटी। अब मैं बचपन से इस्लामाबाद में रह रहा हूँ और इस्लामाबाद यूज़ टू बी अ डेड सिटी, मगर अब अल्लाह का शुक्र है माशाल्लाह इस तरह के इवेंट्स होना शुरू हो गए। ये इस्लामाबाद टेस्ट जो मीडिया स्निफर्स ने किया इस दफ़ा, वेरी वेल ऑर्गेनाइज, मिक्स ऑफ स्टॉल इज़ वेरी गुड, और मतलब बहुत ज़बरदस्त मिक्स है। क्राउड का टर्न अप जो है, टर्न अराउंड वो बहुत ज़्यादा है। आई एम रिप्रेजेंटिंग मुगलाई कोर्टयार्ड हेयर विच सर्व्स मुगलाई फूड एंड पाकिस्तानी एंड नमक मंडी। देन आई हैव गॉट अनदर रेस्टोरेंट विच वी आर लॉन्चिंग वेरी सून कोसार मार्केट में, नॉम नॉम वॉक के नाम से, और टस्कनी कोर्टयार्ड भी हम लेकर आए हैं। और ऑल दो हमें वैसे जितने बड़े हम रेस्टोरेंट हैं हमें इस तरह के फेस्टिवल्स पे ज़्यादा मॉनिटरी वाइज बेशक बेशक, बट ये कि इट्स अ वेरी हेल्दी एक्टिविटी हमारी तरफ से पार्टिसिपेशन इस्लामाबाद के फूड सीन के अंदर, तो वो बन जाती है, तो इस वजह से दैट्स व्हाई। मतलब कि आप जब भी ऐसे इवेंट्स होंगे तो आप वहाँ पर ज़रूर अपनी ऐसे परफॉर्मेंस देंगे अपने स्टॉल्स के साथ? जी जी बिल्कुल, पार्टिसिपेट इन फुल स्पिरिट्स, फुल स्पिरिट्स। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। आपका नाम? सबरीना जी। सबरीना, तो कैसा फील कर रही हैं आप इस इस्लामाबाद टेस्ट इवेंट में आकर? मतलब जैसे कि इधर आप देख रही हैं हर तरफ फूड के जो स्टॉल हैं, स्टॉल ही स्टॉल लगे हुए हैं, तो आपको कैसा लग रहा है ये इवेंट? ऐसे इवेंट होने चाहिए? जी बिल्कुल होने चाहिए, बिकॉज यहाँ पे जो मैं सबसे ज़्यादा चीज़ इन्जॉय करती हूँ अदर देन आर देसी कुजीन, यहाँ पे जैसे अभी मैंने लेबनीज एंड टर्किश डोनर कबाब्स वगैरह भी मैंने देखे हैं, इट्स नाइस टू हैव अ लिटिल बिट कल्चर इन दिस। और आपका आपका क्या कहना है? I love it. There's so many different stalls aur itna exposure milta hai to meet different kind of people here, so it's amazing. I think they should keep on doing such events here in Islamabad as well. Matlab ki aise event hote rehne chahiye? For sure. अच्छा, तो जैसा कि आपने बताया कि आप प्रोड्यूसर नुमान खान साहब हैं जो कि हमारी एक अपकमिंग मूवी है और इनफैक्ट रिलीज़ होगी शायद, जहाँ तक मुझे पता, शेयर 22nd of March को आप उनकी जो हैं बेटी हैं। अच्छा, तो मतलब आप मुझे ये बताएं कि अपने फादर से कह के मुझे कब चांस दिलवा रही मूवी में? हाँ इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम व्हेनेवर वी मेक अ मूवी। तो आप इधर मतलब क्या मतलब वैसे ही आए हैं मूवी के प्रमोशन को लेकर इधर आए हैं या फिर आप वैसे ही एक पर्सनल गैदरिंग के तौर पर इधर आए हैं? नहीं नहीं, हम इधर मूवी की प्रमोशन करने आए हैं, बिकॉज अदर देन आर टी द मूवी इज आल्सो फैंटास्टिक इन पाकिस्तान। गो वॉच चेयरडेल ऑन द 22nd ऑफ मार्च। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? हया। हया, आपको कैसा लग रहा है इस इवेंट पे आकर? हर जगह खाना ही खाना है और इतने मज़े की जगह है और इतने सारे खाने हैं, गोलगप्पे भी हैं, और आपको क्या क्या पसंद आया और आपने क्या क्या खाया? जी अभी तो स्टार्टिंग है, अभी मैं आई हूँ तो मुझे पता नहीं है कि क्या है इधर। अभी तक आपने खाया नहीं कुछ? नहीं। तो अभी कुछ सोचा आपने क्या क्या खाओगे आप? जी आपने सोचा क्या क्या खाओगे? अभी हम देख के जो मुझे अच्छा लगता है सामान वो मैं खा लूँगी जो। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा मुझे बताएं कि आप इस इवेंट को कैसे इन्जॉय कर रही हैं? बहुत ज़्यादा इन्जॉय कर रही हूँ, मज़ा आ रहा है, काफ़ी अच्छे स्टॉल्स हैं यहाँ पर और ऐसे इवेंट्स होने चाहिए और खाना चल रहा है, अच्छा खाना है। तो अब तक आपने क्या क्या ट्राई कर लिया है? अभी तक तो मैं आई हूँ और मैंने सिर्फ वाइल्ड विंग्स अभी लिए थे और बस बैठ के अभी वो खा रहे हैं, फिर उसके बाद देखें आगे जाएंगे और मजीद उस। अच्छा मुझे बताएं कि इट्स ऑलमोस्ट अ फैमिली इवेंट, तो फैमिली के लिए कैसा एनवायरनमेंट है इस हवाले से थोड़ा बताइएगा। पर्सनली थिंक ये बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है फैमिलीज और मतलब किसी के लिए भी इट्स वेरी गुड एनवायरनमेंट और ऐसे इवेंट्स होने चाहिए, लोगों को आना चाहिए, इनक्रेज करना चाहिए स्टॉल्स और रेस्टोरेंट्स को। ठीक है अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। आपका नाम? फारिया। तो फारिया, आप क्या कहना पसंद करेंगे इस इवेंट के बारे में कि ये इवेंट बहुत ज़्यादा जोशो खरोश से मनाया जा रहा है इस्लामाबाद ईट के नाम से और हर जगह फूड के स्टॉल ही स्टॉल हैं, तो इससे इवेंट जो है इस तरह के वो होने चाहिए आगे? हाँ बिल्कुल होने चाहिए, क्योंकि इस तरह से फैमिलीज जो है वो घर से बाहर आती हैं और मतलब हमें और बहुत सारे नए रेस्टोरेंट्स को ट्राई करने का मौका मिलता है एक ही स्पॉट पे, तो आई थिंक इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए रेगुलरली। तो अभी तक आपने क्या क्या टेस्ट कर लिया? मैंने अभी एक यहाँ पे एक रेस्टोरेंट है, आई डोंट नो द नेम, व्हाट वाज द नेम, जस्ट राइट, हाँ स्ट्रीट बर्गर, उसका मैंने बर्गर ट्राई किया, बहुत अच्छा था और मैं अभी आई हूँ तो आई थिंक मैं अभी सारे स्टॉल्स पे जरूर जाऊँगी। मतलब सब आप ट्राई करके जाएंगी? हाँ बिल्कुल। ओके जी, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज अ ग्रेट इवेंट, आई एम हैविंग सो मच फन। So,
अभी तक आपने क्या क्या खाया है? इतनी जल्दी आपको जाने की पड़ेगी, अभी खाया कुछ नहीं आपने? I had a juice box. बस तो अभी कुछ और खाने का आगे प्लान है आपके? नहीं नो और आपका? No. Okay, thank you. Well, we are residing here in Islamabad already 1 year. Well, some pilaf, very some sweets, excellent. I'm impressed. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अच्छा ये बताइएगा कि आप इस्लामाबाद टेस्ट को कैसे इंजॉय कर रहे हैं? इस्लामाबाद टेस्ट मेरी नज़र में एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है. प्रीवियसली हमने नोट किया कि एक मल्टीनेशनल कंपनीज इस तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज कर रही थी. दिस टाइम मुझे खुशी हुई कि हम कोई लोकल्स उठे हैं यहाँ से और उन्होंने इनिशिएटिव लिया है, तो ये बहुत अच्छी बात है. मेरी नज़र में तो इट्स अ हेल्दी एक्टिविटी और सब बहुत इंजॉय कर रहे हैं इंक्लूडिंग अस. अच्छा तो अब तक आपने क्या क्या टेस्ट कर लिया यहाँ पे? वी हैव जस्ट अराइव्ड. मुझे पता चला कि आज इस तरह के एक इवेंट हो रहा है, तो वी हैव जस्ट एंटर्ड और अब हम देखेंगे कि पहले सर्वे करेंगे कि सारे स्टॉल्स कौन क्या क्या ऑफर कर रहे हैं, प्राइसेस क्या क्या हैं और हेल्दी फूड है भी कि नहीं, क्योंकि आजकल लोग हेल्दी फूड की तरफ भी ज़्यादा जाते हैं, तो मेरी नज़र में हेल्दी फूड को हम प्रेफर करेंगे. और वैसे यहाँ पे आप आएँ तो मतलब हर तरह का फूड आपको मिल जाएगा, चाइनीज़, देसी, हर चीज़. तो एक ही जगह पे आपको हर तरह का फूड मतलब आप जो खाना चाहें, तो क्या कहेंगे जी? मोस्टली तो देसी प्रेफर करते हैं क्योंकि माई वाइफ शी बिलोंग्स टू लाहौर, मैं खुद पेशावर से बिलोंग करता हूँ, तो देसी फूड हम प्रेफर करते हैं. ये बर्गर्स एंड सैंडविचेस और कैफे इस टाइप जो फूड है वो सेकंड प्रायोरिटी पे है, फर्स्ट प्रायोरिटी तो देसी फूड ही है. जी आपका नाम? तैयबा. तैयबा आप इस इवेंट पे आई हैं इस्लामाबाद टेस्ट के नाम से जो है, और हर जगह फूड स्टॉल ही स्टॉल है और इतना ज़्यादा जोशो खरोश के साथ मनाया जा रही है. अभी फूड ब्लॉगिंग स्टार्ट किए तो इस वजह से मैं यहाँ आई हूँ डिफरेंट फूड को ट्राई करने के लिए, तो इस वजह से मैं थोड़ा सा अपना कंटेंट बनाने के लिए. मतलब कि आप बेसिकली एक आइडिया लेने के लिए आई हैं यहाँ पे? जी हाँ. तो मतलब सिर्फ आइडिया लेंगे, कुछ खाएंगे नहीं आप यहाँ पे? हाँ नहीं हूँ, अभी मैं वेट कर रही हूँ अपने फ्रेंड्स वगैरह का, बस वो लोग आ जाए सारे, तो फिर हम सारे जो है बैठ के खा रहे हैं. बीच में खा भी रहे हैं लेकिन ये आई डोंट वांट टू गेट फुल राइट नाउ, थोड़ी देर तक बस हम सब. क्योंकि आप सब कुछ टेस्ट करना चाहती हैं इसीलिए? हाँ इसीलिए. ओके थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अच्छा ये बताएं कि इस्लामाबाद टेस्ट को कैसे इंजॉय करिए आप? बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके, मौसम भी बहुत अच्छा है, काफ़ी दिनों बाद धूप भी निकली है, डिफरेंट किस्म के खाने को भी मिल रहे हैं, तो थोड़ा थोड़ा हर चीज़ ट्राई कर रहे हैं. अच्छा अब तक आपने क्या क्या ट्राई कर लिया है? मैंने बारबेक्यू ट्राई की है, आइसक्रीम भी ट्राई की है, बर्गर भी ट्राई की है और जलेबी भी ट्राई की है. यहाँ पे तो वैसे हर तरह का फूड है, तो कोई एक ऐसी चीज़ जिसके लिए आप यहाँ पे आए हो कि मतलब एक ही दिन में ना सब हर तरह की फूड और एक ये चीज़ की ज़रूर जाके मैंने ट्राई करनी है? ज़्यादा तो यही था कि जलेबी आजकल कम मिलती है, तो ज़रा मीठा भी कम बाहर मिलता है, तो इसलिए मैंने कहा था मीठा ट्राई करूँगी, लेकिन बारबेक्यू भी ट्राई की है तो वो भी काफ़ी अच्छा था. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. जी आपका नाम? फिज़ा. फिज़ा आपको कैसा लग रहा है इधर इस्लामाबाद टेस्ट इवेंट पे आकर? हर जगह फूड स्टॉल ही स्टॉल हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं खाने को और बहुत मज़े की भी, तो आपको कैसा लग रहा है? ऐसे इवेंट होने चाहिए यहाँ पर? जी बिल्कुल होने चाहिए और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, ये मेरा पहला ऐसा इवेंट है एंड आई क्वाइट लाइक द क्राउड और एटमोसफेयर भी बहुत अच्छा है और होपफुली शाम को और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा विद द लाइट्स एंड एवरीथिंग. तो आपने अभी तक क्या क्या खाया? अभी आए तो हमने कुछ भी नहीं खाया. तो मतलब कुछ सोचा तो होगा ना क्या क्या खाने का मूड है आपका और कितना खा सकते हैं आप? जितना खा सकेंगे खाएंगे और अभी देखते हैं, एक्सप्लोर करेंगे क्या क्या है, जो अच्छा लगा वो खाएंगे. थैंक यू सो मच. थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अच्छा क्या कहना चाहेंगे आज के इवेंट के हवाले से, कैसे इंजॉय कर रही हैं इसको आप? बेसिकली आई एम एन ऑर्गेनाइजर ओवर हियर एंड दिस इज सॉरी ओके दोबारा से. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अच्छा क्या कहना चाहेंगे इस इवेंट को, आप कैसे इंजॉय कर रही हैं आज? बेसिकली आई एम एन ऑर्गेनाइजर ओवर हियर एंड आई एम जस्ट लविंग वर्किंग ओवर हियर. इट्स अ सिग्नेचर इस्लामाबाद फूड फेस्टिवल एंड ये इस्लामाबाद के लिए है और इस्लामाबादियंस कर रही हैं, सो प्लीज़ कम एंड जॉइन अस बिकॉज ऐसे फूड फेस्टिवल्स फैमिली लेवल पे बहुत कम होते हैं, तो इट्स अ वेलकम फॉर ऑल ऑफ यू. फैमिलीज़ के साथ आएँ, इंजॉय करें. और वैसे इस्लामाबाद के लोगों के लिए और ख़ासतौर पर इस्लामाबाद के लिए कहा जाता है कि डेड सिटी है, लोग बहुत ड्राई हैं यहाँ के, तो इस इवेंट में तो इतनी एक्टिविटी देखने को मिल रही है और ख़ासतौर पर शाम के टाइम जब होता है तो कैसा क्राउड होता है, क्या सब होता है? क्योंकि यहाँ पे होता है कि 8 बजे इस्लामाबाद के लोग सो जाते हैं, तो क्या कहेंगे इस बारे में? नहीं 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 नहीं, नहीं. मैं कहूँगी कि रात जो हमने देखा है ना, तो मैं कहूँगी कि इस्लामाबाद भी लाहौर की तरह रात को जाग गया था, तो इंशाल्लाह आज भी हम जगा रहे हैं
और कल भी जगाएंगे इस्लामाबाद को. इट्स अ वेरी लाइवली सिटी बाय द वे. वी इट्स अ ट्विन सिटी, तो रावलपिंडी का क्राउड, यू नो आर पिंडी बॉयज, वो पहुंच जाते हैं हर जगह. सो या इट्स गुड. आई वोंट से कल के बाद के इस्लामाबाद एक बहुत डल सिटी है. नो दे आर. अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम अस्सलाम जी. आपका नाम? मेरा नाम है निशा जाफरी. निशा जी, बड़ा मज़े का आपने अपने स्टॉल का नाम रखा हुआ है, छोटी रोटी मोटी बोटी, तो क्या सोच के आपने ये नाम रखा है? ये एक्चुअली ये मेरा हमारा फैमिली का एक प्लान था सारा. ये मेरे दोनों नेफ्यू और नीस और ये मेरी कज़न सिस्टर खड़ी हुई हैं, हम लोगों ने मिल के ये प्लान किया था. और हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया और सबके लिए वार्मिंग के लिए डाल दिया कि सेलेक्ट करें, जो भी करेगा सेलेक्ट, किसका अच्छा है उसको हम कोई गिफ्ट देंगे या कुछ. तो ये मेरे बड़े भाई हैं, उन्होंने ये डिसाइड किया, ही इज़ डॉक्टर, उन्होंने ये डिसाइड किया. उन्होंने कहा कोई देसी सा नाम होना चाहिए, अट्रैक्शन जिसकी. और इसने इतना ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट किया और फेसबुक पे इतनी लाइक्स आई हैं कि लोग ढूंढ के आ रहे हैं हमारे स्टॉल को. लास्ट टाइम कोक फेस्टिवल में भी ऐसे ही हुआ और अब फिर यही ऐसा ही हो रहा है कि लोग ढूंढ ढूंढ के आ रहे हैं. और हमें इतना अच्छा रिस्पांस मिला है कि लोग कह रहे हैं कि आप अपना कोई आउटलेट क्यों नहीं बना रहे, कोई आपका होना चाहिए. और इस इवेंट को लेकर आपका क्या ख्याल है कि ऐसे इवेंट्स होने चाहिए? होने चाहिए, बट थोड़े से ऑर्गेनाइज और ज़्यादा होने चाहिए. कोक फेस्टिवल वाज वेरी ऑर्गेनाइज, ये इनका फर्स्ट टाइम है. इंशाल्लाह ये नेक्स्ट टाइम और इम्प्रूव कर जाएगा. थोड़ी सी छोटी छोटी सी कमियां रह गई, वो हर चीज़ में रह जाती हैं, इट्स नॉट बिग डील. मगर ये कि होते रहने चाहिए. इस्लामाबाद को ज़ाहिर है हर एक को चाहिए, महीने में एक दो तीन महीने में तो हो. लोगों को ज़ाहिर है कोई आउटलेट चाहिए अपने लिए, कोई एंटरटेनमेंट्स चाहिए लोगों को, ये ज़रूर होने चाहिए. थैंक यू सो मच मैम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अच्छा सर, ये बताएं कि आज के इस इवेंट को आप कैसे इन्जॉय कर रहे हैं? जी बस अभी इन्जॉय करना शुरू किया है. बड़ी माशाल्लाह अच्छा माहौल है और इस तरह के इवेंट्स होते रहने चाहिए. इस लोगों को मिलने मिलाने का मौका मिलता है, एक दूसरे को जानने का मौका मिलता है और इससे इक्तसादी सरगर्मी भी काफ़ी जनरेट होती है, तो मेरा ख्याल है होते रहना चाहिए ऐसे. अच्छा ये बताया आपने अब तक कुछ ट्राई किया यहाँ पर? जी मैंने दो तीन चीज़ें खाई हैं और मेरा फेवरेट चूँकि बारबेक्यू होता है तो मैं तो बारबेक्यू ही ट्राई करती हूँ, तो मज़ा आया. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम जी. आपका नाम? ज़ैनब. ज़ैनब आप क्या कहना चाहेंगी इस इवेंट के बारे में कि इस्लामाबाद टेस्ट के नाम से है और हर जगह फूड स्टॉल्स ही स्टॉल्स हैं और बड़े मज़े के और लजीज और उम्दा खाने लगे हुए हैं, तो ऐसे इवेंट क्या होने चाहिए? हाँ होने चाहिए. ये है कि थोड़ा सा हटके हो जाता है, इस तरह के इवेंट्स हो जाते हैं तो हम स्पेशली वुमेंस के लिए बहुत अच्छा हो जाता है कि थोड़ा सा वो घर से बाहर निकलती हैं तो चीज़ें अच्छी तरीके से वो इंजॉय कर सकती हैं. तो फैमिली फेस्टिवल है, अच्छा है, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है और इन्वायरमेंट भी बड़ा अच्छा है, ज़बरदस्त है. तो आपने अभी तक क्या क्या टेस्ट कर लिया? अभी तक तो ये छोटी रोटी मोटी बोटी से अभी हम खा रहे हैं, लंच का स्टार्ट है तो क्यों थोड़ी देर पहले पहुँचे, लेकिन ज़बरदस्त है, अच्छा टेस्ट है इनका भी. तो मैं खुद भी बेकर रह चुकी हूँ तो अच्छा होम बेस्ड वुमेन्स के लिए बहुत अच्छा है प्लेटफॉर्म के उन्हें प्रोवाइड किया जाए. तो मतलब बस अभी आप किसी पे बस होने वाली है अभी आगे और जाके साथ सोचने वाली हैं? और भी वॉफल हाउस जाना है, वहाँ से खाना है, अभी चाय भी नहीं है, मतलब इस तरह का है कि अभी पिज़्ज़ा ओरिजिनल ही जाना है तो यहाँ से भी पिज़्ज़ा ट्राई करना है, तो इस तरह का सीन. ओके वेल थैंक यू सो मच एंड एंजॉय योर इवेंट. थैंक यू सो मच. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अच्छा ये बताएं कि इस जगह पे आपका अपना स्टॉल और एक फीमेल होते हुए तो क्या कहना चाहेंगी? बस मैं यही कहना चाहूँगी कि ये प्राउड मोमेंट होता है एक्चुअली एक फीमेल के लिए, क्योंकि मेल्स बिजनेस करते रहते हैं, लेकिन ये कि आपको कोई अप्रिशिएट करता है, आपकी चीज़ें लेता है तो आपको बहुत खुशी होती है. और ये कि आप अर्न भी करते हैं और अपना खुद अर्न करना तो बहुत बड़ी बात है एक औरत के लिए. अच्छा एक तो ये बताइएगा कि यहाँ पर रिस्पॉन्स कैसा है और इसके अलावा कि आपका लाइक हु इज़ योर सपोर्ट सिस्टम जिसके वजह से आप मतलब इतना कर पा रही हैं? एक्चुअली रिस्पॉन्स तो बहुत अच्छा है और मेरे सपोर्ट सिस्टम जो है वो मेरे हस्बैंड हैं, क्योंकि अगर वो नहीं होते, अगर मेरा साथ ना देते तो मैं इधर तक नहीं पहुंचती. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम जी. क्या हाल है आपका? जी मैं ठीक अल्लाह के शुक्र. आपका नाम? नादिया. जी नादिया आप क्या कहना चाहेंगी इस्लामाबाद टेस्ट के बारे में कि माशाल्लाह हर जगह पर फूड स्टॉल्स ही स्टॉल्स हैं, बहुत सारी वैरायटीज और माशाल्लाह एक आप खुद भी ऑनर हैं एक रेस्टोरेंट की बंदू खान, तो आप क्या कहना चाहेंगी कि ऐसे इवेंट्स होने चाहिए? बिल्कुल होने चाहिए जी. आप देखें इट्स अ फैमिली इवेंट, एवरीबडी इज़ हेयर विद किड्स एंड देर एन्जॉइंग, एंड स्पेशली आज अल्लाह का शुक्र है कि मौसम भी बहुत अच्छा था. वी हैव आर रेस्टोरेंट्स इन वन इन बुंदू खान इस्लामाबाद F10 में है और दूसरा वाला पिंडी में है सदर में. सो दिस इज़ आर फर्स्ट टाइम जो हमने स्टॉल लगाया है, बट ऑनेस्टली स्पीकिंग बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है और बहुत मज़ा आ रहा है. पीपल आर एन्जॉइंग आर बिहारी बोटी एंड एवरीथिंग, सो इट्स वेरी गुड. आपका कैसा रुझान है, मतलब काफ़ी ज़्यादा आपको इधर आ रहे हैं लोग? जी पीपल आर
appreciating because kuch logon ko nahi pata tha ki F10 mein Bundu Khan hai, so now they are here and they know now ki hamara restaurant ek Islamabad F10 mein bhi hai aur they are having our food and enjoying it and appreciating it. Assalam Alaikum ji. Wa Alaikum Assalam, kaise hain aap? Ji theek, Allah ka shukr. Aapka naam? Amati naam hai mera. जी तो मतलब भाई आप क्या कहना पसंद करेंगे कि इस्लामाबाद टेस्ट में इतनी ज़्यादा जोश खरोश से जो आवाम आ रही है और इतना मज़े का ये इवेंट है, हर जगह लजीज और उम्दा खाने हैं और माशाल्लाह आपका अपना भी स्टॉल है, तो कैसा आपको लग रहा है कि ऐसे इवेंट होने चाहिए? बिल्कुल, डेफिनेटली होने चाहिए ऐसे इवेंट्स। ये बड़ी एक एक्सपोजर है लोगों के लिए जिन्होंने नया बिज़नेस अपना सेटअप करना है, एक एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं इसके थ्रू। हम भी बेसिकली स्टूडेंट्स हैं कौथम के, तो हमने जो है अपना एक स्टॉल अरेंज किया, हमें पता लगा कि यहाँ पे इवेंट हो रहा है सांबा टेस्ट के नाम से, उसका हमने स्टॉल लिया। फिर हमने कुछ आइटम्स लगाए हैं, जैसे जो चीज़ें हमने सीखी हुई हैं उसमें से हमने ये बारबेक्यू है, बिरयानी है और कड़क चाय, तो हमने उसका स्टॉल लगाया है और बड़ा अच्छा रिस्पांस है लोगों का, बड़ी पसंद कर रहे हैं लोग। मतलब आवाम का रुझान मतलब बहुत अच्छा, जैसे बाकी स्टॉल्स पे आपका मतलब इट्स कि आप ये बता रहे हैं कि आपका फर्स्ट टाइम आपने शायद आई थिंक सो आपने किया, तो अच्छा रिस्पांस आ रहा है काफ़ी। वेरी गुड, इट्स अ वेरी गुड रिस्पॉन्स, लोग काफ़ी अप्रिशिएट कर रहे हैं और उन्हें बड़ा अच्छा लग रहा है कि स्टूडेंट्स ने भी पार्टिसिपेट किया है इसके अंदर, तो काफ़ी जो है ना अच्छा हमें फीडबैक मिला। एक और चीज़ मैं आपसे पूछूंगा कि आपने इसका नाम जो है रकाबी, ये मतलब क्या मतलब है इसका, रकाबी क्यों इसका आपने नाम रखा? रकाबी बेसिकली हमने ना मिल के जो है ना सर्च किया पहले, फिर सोचा कि ना कोई डिफरेंट सा नाम होना चाहिए क्योंकि हर जगह पे आपने जैसे देखा प्लेट 101 इस तरह उस तरह के नाम है, हमने कहा थोड़ा सा डिफरेंट हो। इसका बेसिकली मतलब यही है, इसका प्लेट ही है लेकिन ये उसमें है जिसमें रोटी रखते हैं, हाँ बेसिकली वो है। तो ये है कि हम 6 स्टूडेंट्स हैं, हमने ही नाम डिसाइड किया था और ये ज़्यादा ये है कि देसी नाम हमें पसंद था क्योंकि हम फूड भी देसी दे रहे हैं, तो इसलिए नाम भी देसी ही हमने चूज़ किया रकाबी। थैंक यू सो मच। अरे यार उनसा आज तो मज़ा आ गया यार इस्लामाबाद टेस्ट इवेंट में, यार इतने मज़े मज़े के खाने हैं यार हर जगह पर, कि तुम्हारा क्या कहना है? हाय क्या बताऊँ बस, और खास तौर पे यहाँ पे जो हमने खाने ट्राई किए, ओ माय गॉड, बहुत ही ज़्यादा हमने इस इवेंट को एंजॉय किया, बहुत अच्छी गैदरिंग थी, बहुत अच्छे अच्छे खाने थे, बहुत ज़्यादा स्टॉल्स थे खाने के। तो अभी ये इवेंट खत्म नहीं हुआ, इसमें एक दिन बाकी है, तो आए और टेस्ट करें इस्लामाबाद टेस्ट को। इसी के साथ देखते रहिए, लाइक और सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। अल्लाह हाफिज़।